भाई ये जानवर सोते हुए आधा खुद को स्विच ऑफ करके सोते हैं। आप बोलोगे क्या डॉल्फिन की बात करें तो ये एक टाइम पर आधा दिमाग को ही रेस्ट देती है, जो दूसरा साइड का ब्रेन होता है वो काम करते रहता है। और डॉल्फिन सोते रहते भी तैरते रहते हैं, और फिर ये जब एक साइड का ब्रेन रेस्ट कर लेता है तो ये स्विच कर लेती है और ये ऐसे ही पूरे ब्रेन को रेस्ट देती है। यानी कि जब डॉल्फिन तैरते रहती है तो उसका एक दिमाग होशियार रहता है और एक दिमाग सोते रहता है। ऐसा करके इनकी पूरी जिंदगी ऐसा ही काटते हैं। और यानी कि एक तरीके से तुम ये भी बोल सकते हो डॉल्फिन कभी सोती ही नहीं। नंबर 2, भाई तुम जरा इस फोटो को देखो, इसे कहते हैं जीनियस आर्टिकल। इस बंदे ने देखा गेट बनने के बाद अंदर कार सीधे से खड़ नहीं पाएगी, तो इसने गेट को ये कुछ ऐसे शेप में बना डाला ताकि यहाँ कार परफेक्टली फिट हो जाए और इसके बाद गेट भी आराम से बंद हो सके। नंबर 3, एक सेकंड भाई, मैंने देखा अपने यूजर्स में से सिर्फ मुझे 25% लोग ही सब्सक्राइब कर रखे हैं। क्या कर रहे हो यार, एक सेकंड काट के सब्सक्राइब करना होता है, जल्दी करो और मार्च से पहले हम 500 सब्सक्राइबर्स करना है। नंबर 3, भाई अगर आप छींक रोकते हो तो आपके कान के पर्दे फट सकते हैं। भाई हम जब छींकते हैं तब प्रेशर और एयर हमारे नाक से लेकर कान तक भी ट्रैवल कर सकते हैं। आपको पता ही होगा हम कितने प्रेशर से छींकते हैं, और इसमें आप नाक बंद कर दोगे और छींक को रोकोगे तो ये प्रेशर ऑलरेडी नाक से सांस लिए हवा मिलकर आपके कान के पर्दों तक पहुंच जाएगी। और आप अगर जोर से छींकते हो तो इसके प्रेशर से आपके ये ड्रम्स फ्रैक्चर हो सकते हैं, और इसका मतलब यही है भाई आपके कान के पर्दे फट सकते हैं।